जब ये पिज्जा डिलीवरी वाला बोला मुझे आपके वॉशरूम जाना है, तब लड़की बोली क्यों, क्या काम है? फिर लड़का बताता है आपका नल खराब था ना, वही सही करना था। फिर लड़की बोलती आप पिज्जा वाले हो, आपको प्लम्बर का काम आता है? तब लड़का बोला हाँ मैं दोनों काम कर लेता हूँ। फिर लड़की उसको जाने देती है और जब लड़की वॉशरूम में आई तब ये लड़का वहाँ कैमरा लगा रहा होता है। तब लड़की बोलती है तुम इतने गंदे आदमी हो, मैंने सोचा नहीं था, तू मेरी वीडियो बनाकर वायरल करना चाहता था। तब लड़का बोला नहीं, मैं तो ये कैमरा हटाने आया था। तब लड़की बोलती पकड़ा गया तो झूठ बोल रहा है। तब लड़का सारी सच्चाई बताता है कि आपके यहाँ जो प्लम्बर वाला आने वाला था वह इस कैमरा को आपके वॉशरूम में लगा गया था और वापस इसको लेने आ रहा था, पर मैंने उसकी सारी बात सुन ली और उससे बेहद पहले यहाँ आ गया। अच्छा बेटा, मैं संकट मोचन हनुमान हूँ, मैं तेरे सभी संकट दूर कर दूंगा। तू इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट में जय श्री राम लिख दे।